Hello, little champs. How are you? I'm your teacher Safina, and welcome to today's class. Children, we are going to talk about grandparents today. Okay? We are going to talk about our grandparents. Do you have your grandparents at your home? Do you have nani, dadi? आपके घर में क्या नानी या दादी है? Some may be having, and some may be not having, but किसी किसी बच्चों के साथ नानी या दादी रहते होंगे और किसी किसी के साथ नहीं रहते होंगे, है ना? But I know children, you all love your grandparents very much. आप अपने नानी या दादी से बहुत प्यार करते होंगे, है ना? मुझे पता है सभी बच्चों को नानी दादी बहुत पसंद है. क्यों? क्योंकि वे डांटते नहीं है बिल्कुल. और जब भी मम्मी पापा से तुम्हें डांट मिलती है तो नानी दादी क्या करते हैं? वे उनको डांट देते हैं. इसलिए आप बहुत ही खुश होते होंगे, है ना? इसलिए आप अपने नानी दादी से बहुत प्यार करते होंगे. और जिन बच्चों के घर में नानी दादी नहीं रहते, कहीं और रहते हैं, वे जब उनके पास जाते हैं तो वापस आते वक्त अपना जेब भरा हुआ होता है मिठाइयों से, पैसों से, गिफ्ट से, है ना? इसलिए आपको अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाना बहुत पसंद होगा. बहुत ही खुश होते होंगे जैसे ही छुट्टियां होती है, आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाकर छुट्टियां बिताते हैं, है ना? तो आपको बहुत ही अच्छा लगता होगा और वो बड़े ही आराम से, बहुत ही अच्छे से आपकी सेवा करते हैं, आपको खिलाते हैं, पिलाते हैं, है ना? सुलाते हैं, बड़े प्यार से सुलाते हैं. और क्या करते हैं? आपके कपड़े धोते हैं, आपको नए नए डिशेस बना के खिलाते हैं, आपके साथ खेलते भी हैं. ग्रैंड पेरेंट्स आपके साथ बच्चे बन जाते हैं. इसलिए आप सभी को ग्रैंड पेरेंट्स बहुत पसंद होंगे, है ना? मुझे पता है. आई नो चिल्ड्रन, यू ऑल लव योर ग्रैंड पेरेंट्स वेरी मच. सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अ पोएम, अ ब्यूटिफुल एंड अ वेरी फेमस ओल्ड पोएम फ्रॉम योर एनसीईआरटी मैरीगोल्ड बुक टू यूनिट 9. इट इज ऑल अबाउट आवर ग्रैंड पेरेंट्स एंड द नेम ऑफ द पोएम इज ग्रैनी ग्रैनी Please comb my hair. This is the name of the poem, children. Let's go to the poem, okay? So, children, this is our poem. Granny, granny, please comb my hair. The name of the poetess is Grace Nicholas. In this poem, we have a small little girl who is talking with her grandparent. Her nani or dadi. She is talking with her grandparent. Okay, grandmother. And it is a very beautiful and old famous poem. In this poem, the child is telling to her grandmother that please comb my hair. And they are talking with each other. Let's see what are they talking. So children, first of all, we are going to recite the poem slowly. You also should repeat after me, okay? आपको भी मेरे साथ recite करना है. उसके बाद हम इस poem को अच्छी तरह से समझेंगे, ठीक है? Granny, granny, please comb my hair. Granny, granny, please comb my hair. You always take your time. You always take such care. You put me to sit on a cushion between your knees. You rub a little coconut oil, parting gentle as a breeze. Granny, you have all the time in the world. And when you're finished, you always turn my head and say, now, who is a nice girl? So children, let's recite once more. Granny, granny, please comb my hair. You always take your time. You always take such care. You put me to sit on a cushion between your knees. You rub a little coconut oil, parting gentle as a breeze. Granny, you have all the time in the world. And when you are finished, you always turn my head and say, now, who is a nice girl? So children, here is a very beautiful poem.
we have a small little girl. You can see in the picture a small girl sitting with her grandmother, and her grandmother is jumping her head. चंपी कर रही है, क्या कर रही है? उसकी जो grandmother है उसके बालों को चंपी कर रही है. ये चंपी करना तो सभी को पसंद है. आप भी जब अपने grandmother के पास जाते हो, खास करके लड़कियां कहते हैं ना, नानी दादी प्लीज मेरे बालों में तेल लगा दीजिए ना. और ये काम तो हमारे नानी और दादी को बहुत पसंद होते हैं. वे हमेशा कहते हैं, क्या तुम्हारे बाल ठीक नहीं लग रहे हैं, तुम्हारे बालों में तेल नहीं है, चलो मैं तेल लगा कर दे देती हूँ. ऐसा कहती है ना. उसे बहुत ही पसंद है अपने बच्चों के बालों में तेल लगाना, खाना खिलाना, नहलाना धुलाना. इसलिए जब भी आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाते हो, इस तरह के काम जरूर उनसे कहना. और वो बहुत ही प्यार से, बहुत ही टाइम लेकर आराम से आपको ये सारे काम करके देते हैं, और आपको बहुत ही अच्छा लगता होगा. उनको जरा भी जल्दी नहीं होती. हमारे पेरेंट्स से मम्मी पापा ए जल्दी करो मुझे ये काम करना है, मुझे वो काम करना है. लेकिन हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं उनके पास बहुत सारा समय होता है हमारे लिए, छोटे बच्चों के लिए. वो बड़े ही प्यार से हम बच्चों को खाना खिलाना, बालों में तेल लगाना, ऐसे सारे काम बहुत ही प्यार से करते हैं. चलिए देखते हैं बच्चों इस पोएम में क्या दिया गया है. ग्रैनी ग्रैनी प्लीज कॉम्ब माय हेयर. Now this girl is telling to her grandmother, Granny, Granny. वो अपने grandmother को क्या बुलाती है? Granny, है ना? बच्चों आप अपनी भाषा में अपने नानी दादी को क्या बुलाते हैं? जैसे मलयालम में बच्चे अपने नानी को क्या कहते हैं? वेल्लियम्मा, है ना? उसी तरह आप सभी बच्चों के अपने अपने लैंग्वेज में अपने grandmother या grandfather का नाम कुछ ना कुछ अलग सा होगा, है ना? आप सभी को पता होगा. तो यहाँ पे दिस गर्ल इज टेलिंग ग्रैनी, अपनी ग्रैंडमदर को क्या बोल रही है वो? ग्रैनी प्लीज कॉम माय हेयर, मेरे बालों में कंघी कर दो. यू ऑलवेज टेक योर टाइम, इसका मतलब क्या है? बच्चों हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं उनके पास हमारे लिए बहुत समय होता है. You always take your time. वो कहती है, the girl is telling, you always take your time. आप बहुत ही समय लेके बहुत ही अच्छी तरह से आराम से मेरे बालों में कंघी करती है, बालों में तेल लगाती है. You always take such care. और आप बहुत ही अच्छी तरह केयर भी तो करते हो, बहुत ही अच्छी तरह मेरे केयर भी करती हो. You put me to sit on a cushion. आप मुझे कुशन के ऊपर बैठा देती हो. कुशन का मतलब क्या है? कुशन का मतलब है अ स्मॉल पिलो, छोटा सा तकिया होता है ना, सोफे के ऊपर रखते हैं, कुशन उसे कहते हैं, ठीक है? बिटवीन योर नीज, आप अपने पैरों के बीच में, अपने दोनों घुटनों के बीच में मुझे कुशन के ऊपर बैठा देती हो. यू रब अ लिटिल कोकोनट ऑयल, और आप उसके बाद क्या करती हो? मेरे बालों में थोड़ा सा कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल रब करना. रब मतलब रगड़ना, मलना. व्हाट इज शी टेलिंग? यू रब अ लिटिल कोकोनट ऑयल, आप मेरे बालों में थोड़ा थोड़ा करके आराम से प्यार से कोकोनट ऑयल को रब करती हो, रगड़ती हो या लगाती हो. पार्टिंग जेंटल एज अ ब्रीज, पार्टिंग जेंटल, जेंटल मतलब बहुत ही प्यार से. एज अ ब्रीज, ब्रीज का मतलब है जैसे सवेरे सवेरे आप जब बाहर निकलोगे तो ठंडी ठंडी हवा आप महसूस कर सकते हैं. ब्रीज का मतलब है ठंडी ठंडी हवा. तो पार्टिंग जेंटल, जब हमारे बालों में जब हम तेल लगाते हैं तो नानी क्या करती है? एक तरफ से बाल एक तरफ कर देती है, फिर वहां पे तेल लगाती है, फिर थोड़ा सा बाल दूसरी तरफ कर देती है, फिर वहां पे तेल लगाती है. तो वैसे The girl is feeling that when her grandmother is putting oil on her head, she is feeling that parting gentle as a breeze. उसे लगता है कि जब, जैसे हम कहते हैं ना बालों में मांग निकालना, कुछ बालों को इस तरफ कर देते हैं, कुछ बालों को उस तरफ करके दो पार्ट कर देते हैं, और बड़े प्यार से उसके बालों में तेल लगाती है. तो उसे कैसे फील हो रहा है? जैसे कि बहुत ही ठंडी हवा चल रही हो. Granny,
mother, you have all the time in the world. आपके पास तो पूरी दुनिया का समय आपके पास हमारे लिए होता है. हम बच्चों के लिए आपके पास दुनिया का वर्ल्ड मीन्स पूरी दुनिया के समय उसके पास होते हैं. एंड व्हेन यू आर फिनिश्ड, और जब भी आप फिनिश कर लेते हो अपना काम, बालों में तेल लगाना या हमें खाना खिलाना या कपड़े पहनाना या हमें नहलाना, कोई भी काम जब हमारे ग्रैंड पेरेंट्स करके फिनिश कर देते हैं उसके बाद क्या कहते हैं, यू ऑलवेज टर्न माई हेड एंड से. जब मेरे बालों में तेल लगाने का काम आप फिनिश कर देती हो उसके बाद यू ऑलवेज टर्न माई हेड, मेरे हेड को, मेरे सिर को एक तरफ ऐसे घुमाती है, उसके बाद क्या कहती है, नाउ हु इज ए नाइस गर्ल, चलो अब कौन है छोटी सी बच्ची, मेरी प्यारी सी बच्ची. ऐसी उसकी ग्रैंड मा कहती है. शी इज टेलिंग दैट व्हेन यू हैव फिनिश योर वर्क, जब आप अपना काम खत्म कर देती हो, यू ऑलवेज टर्न माई हेड एंड से हु इज ए नाइस गर्ल नाउ, अब मेरी प्यारी सी छोटी बच्ची, अच्छी बच्ची कौन है. ऐसा हमारे पेरेंट्स कहते हैं ना, आपके पेरेंट्स भी, आपकी नानी या दादी भी ऐसे जरूर कहते होंगे, है ना, आपको जरूर पता होगा. So this was the poem. Now children, I hope you all have enjoyed the poem. Now we will see the new words of this poem, okay? Now children, these are the new words, okay? Now cushion. What is the spelling of cushion? C-U-S-H-I-O-N. Cushion. जैसा मैंने आपको पहले बताया, cushion का मतलब है पिलो, छोटे से तकिया जहाँ पे आप सोफे में रखते हो, छोटा सा तकिया जिसे हम कहते हैं. सो चिल्ड्रन, दीज आर कुशन्स, यानी कि एक से ज्यादा, इट इज इन प्लूरल फॉर्म कुशन्स, बट हियर इट इज रिटन कुशन, दैट मींस वन, ओनली वन. जब कुशन एक नंबर होता है, इट इज इन सिंगुलर फॉर्म सी यू एस एच आई ओ एन, कुशन मतलब एक तकिया. बट यहाँ पे मैंने आपको बहुत सारे कुशन्स के पिक्चर दिखाए हैं, ठीक है. नाउ दिस इज वर्ल्ड. वर्ल्ड का मतलब क्या है, पूरी दुनिया. यू कैन सी दिस इज वर्ल्ड, दिस इज वर्ल्ड मैप, पूरी यहाँ पे पूरी दुनिया का मैप. एंड दिस इज ग्लोब, यहाँ पे भी पूरी दुनिया दिखाया जाता है ग्लोब में, है ना. दिस इज वर्ल्ड मतलब सारी कंट्रीज, पूरी दुनिया. नाउ दिस इज नीज, नीज का मतलब क्या है, घुटने, हमारे घुटने होते हैं ना, वन नी, एंड दिस इज बोथ दीज आर नीज, के एन ई ई एस नीज. व्हाट इज द स्पेलिंग, के एन ई ई एस नीज. नाउ केयर, सी ए आर ई केयर, केयर का मतलब क्या है, ख्याल रखना. हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो हमें बहुत ही अच्छी तरह से प्यार से हमारा ख्याल रखते हैं, केयर करते हैं. जेंटल, जी ई एन टी एल ई, जेंटल यानी कि बहुत ही अच्छे से प्यार से. एन आई सी ई नाइस, एन आई सी ई नाइस मतलब बहुत अच्छा. बी आर ई ई जेड ई ब्रीज, एज आई हैव टोल्ड यू बिफोर, ब्रीज मीन्स विंड, दैट इज वेरी सॉफ्ट एंड लाइट विंड, ठंडी ठंडी हवा, कोल्ड विंड, जैसे बहुत ही ठंडी से हल्की सी हवा चलती है ना, उसे हम ब्रीज कहते हैं. ओके, व्हाट आर द न्यू वर्ड्स, कुशन, वर्ल्ड, नीज, केयर, जेंटल, नाइस एंड ब्रीज. नाउ वी विल आंसर दिस क्वेश्चंस, रीडिंग इज फन. ओके, व्हाट डज द लिटिल गर्ल वांट हर ग्रैनी टू डू, जो लिटिल गर्ल है वो अपने ग्रैनी से क्या करवाना चाहती है. What does the little girl want her granny to do? वो क्या चाहती थी कि उसकी जो ग्रैंडमदर है उसके लिए क्या करे, क्या करवाना चाहती थी. The little girl wanted her granny to comb her hair. So how will you write the answer? The children, you are going to write the answer like this. The little girl
wanted her granny to comb her hair. वो क्या चाहती थी कि उसकी जो ग्रैनी है उसकी बालों में कंघी कर दे. वो चाहती थी कि उसकी जो ग्रैनी है उसके बालों में कंघी करे. ओके, व्हाट डज ग्रैनी रब ऑन हर हेयर. ग्रैनी उसके बालों में क्या रब किया. ग्रैनी ने उसके बालों में क्या रब किया. यस, कोकोनट ऑयल. ग्रैनी रब्स RUBS रब्स अ लिटिल कोकोनट ऑयल. कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल. कोकोनट ऑयल ऑन हर हेयर. ओके चिल्ड्रन, नाउ वी विल सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. डज द लिटिल गर्ल लव हर ग्रैनी. क्या लिटिल गर्ल अपनी ग्रैनी को प्यार करती थी. यस, ऑलवेज. इट्स एब्सोल्युटली करेक्ट. ऑल ऑफ अस, ऑल द लिटिल चिल्ड्रन लव देयर ग्रैंड पेरेंट्स. हम सभी छोटे बच्चे अपने ग्रैंड पेरेंट्स से बहुत प्यार करते हैं. द आंसर यू विल राइट लाइक दिस चिल्ड्रन. यस, द लिटिल गर्ल loves her granny. Yes, the little girl loves her granny. Children, now we will go to the next exercise. Now children, here let's talk. Our next exercise is let's talk. Do your grandparents live with you? क्या आपके grandparents आपके साथ रहते हैं? You can discuss with your friends. आपके साथ अगर रहते हैं आपके grandparents तो आप कह सकते हैं yes, my grandparents live with me. Yes, मेरे जो grandparents हैं मेरे साथ रहते हैं. Do you spend some time with them? क्या आप अपने grandparents के साथ कुछ समय बिताते हैं, कुछ time बिताते हैं? Yes, आपको बहुत अच्छा लगता होगा और हमें अपने grandparents के साथ जरूर कुछ समय बिताना चाहिए क्योंकि उनको बहुत ही अच्छा लगता है. How do you help them? आप उनको कैसे help करते हैं? कैसे help करते हैं बच्चों? कभी उनका चश्मा ला के देते हैं, कभी उन्हें पानी चाहिए तो लाकर देते हैं, उनको अपने स्कूल्स की, अपने क्लासेस की, अपने फ्रेंड्स की बातें उनके साथ आप शेयर करते हैं, उनको बताते हैं, है ना. और क्या करते हैं? जब आपको कुछ खाने का मन करे तो आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को, अपनी नानी या दादी को कहते हैं कि प्लीज ग्रैनी मुझे ये बनाकर दे दो ना, और वो बहुत ही खुशी से आपके लिए बनाकर देते हैं. Now children, let's share. What do you call grandmother in your language? आप अपनी भाषा में अपने जो grandmother है नानी को क्या कहते हैं? जैसे children, मेरी भाषा में यानी कि in my language मलयालम में grandmother को वेली अम्मा कहते हैं. और आप अपनी language में क्या कहते हैं आप अपने friends को बता सकते हैं. What do you call grandfather in your language? हमारी भाषा में यानी कि मलयालम में grandmother को वल्लियम्मा कहते हैं और grandfather को वल्लियप्पा कहते हैं. तो आप अपने भाषा में अपनी grandmother को क्या कहते हैं? You can talk with your friends. Do you know any old people? क्या आप कोई भी old people यानी कि बुजुर्ग लोगों को, जैसे ग्रैंडमदर या ग्रैंडफादर जितनी उम्र के होते हैं उतनी उम्र वाले लोगों को क्या आप जानते हैं? कैन यू नेम देम? क्या उनके नाम आप बता सकते हो?
यस, जैसे कि आपके स्कूल की हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस भी शायद आप अपने ग्रैंड मदर या ग्रैंड फादर जैसे लगते हो, आप उनका नाम बता सकते हैं। हाउ कैन यू मेक देम हैप्पी, डिस्कस विथ योर क्लास। आप अपनी क्लास में अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं कि आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को कैसे खुश कर सकते हो। जैसा मैंने पहले बताया बच्चों, आप अपने ग्रैंडफादर को या ग्रैंडमदर को, अपने ग्रैंड पेरेंट्स को कैसे खुश कर सकते हैं, उनके लिए कुछ गिफ्ट लाकर जब आप बहुत दिनों के बाद अपने ग्रैंडफादर से, ग्रैंड पेरेंट्स से मिलने जाते हो, तो उनके लिए कुछ गिफ्ट लेकर जा सकते हैं, उनको जो पसंद है। अगर उनका चश्मा खो गया है, घूम गया है या पुराना हो गया, उनके लिए आप एक चश्मा नया खरीद कर ले जा सकते हो। और जब आप उनके उनसे मिलने जाते हो, तो आप अपने स्कूल्स की बातें, अपने फ्रेंड्स की बातें, अपने खेल की बातें उनसे शेयर कर सकते हैं, और उनको बड़ा ही अच्छा लगेगा जब आप उनसे पूछेंगे कि वो अपने बचपन के समय क्या करते थे, क्या खेलते थे, उनके कैसे दोस्त होते थे, अपने दोस्तों के साथ वो क्या करते थे। इन सब बातों से उनको बड़ी ही खुशी मिलती है। सो ऑल दीज थिंग्स यू कैन डिस्कस विथ योर ग्रैंड पेरेंट्स सो दैट यू कैन मेक देम हैप्पी। Have you ever gone out with your grandparents? यानी कि क्या कभी आप कहीं बाहर घूमने गए अपने grandparents के साथ? Yes, जरूर गए होंगे और आपको जरूर अच्छा भी लगा होगा। Word building. Make new words using letters from the word grandparents. You may use the letters in any order one has been done for you. Here, children, you have to make new words with the word grandparents. That means you have to use all these alphabets and make new words. इन सारे alphabets को use करते हुए आपको new words बनाना है। Orders कैसे भी हो सकते हैं, sequence होना जरूरी नहीं है। Spelling को यहाँ वहाँ करके कोई भी word आपको बनाना है तो you can write in these boxes. चलिए हम new words बनाते हैं। For example, यहाँ पे सबसे पहले आपको शुरू में ही वर्ड मिल जाता है ग्रैंड, फिर मिल जाता है पेरेंट्स, है ना। यहाँ पे यू कैन राइट लाइक दिस ग्रैंड, ये एक वर्ड है। अब ये पेरेंट्स, ये भी एक वर्ड है ना। देन और क्या बना सकते हैं, ए एन टी एस एंड्स, चींटियां, ठीक है। उसके बाद आर ए टी रैट, R A T rat। और क्या बना सकते हैं, P A N pan, P A N pan। और क्या बना सकते हैं, T A P tap, T A P tap। और क्या दिख रहा है आपको, S A T sat, S A T sat। Children, you can make many more words from this word. इस वर्ड से और भी बहुत सारे वर्ड्स आप बना सकते हैं। दैट ऑल वर्ड्स यू कैन राइट इन योर नोटबुक, सो मेनी वर्ड्स यू कैन मेक एंड यू कैन शो इट टू योर टीचर। ओके चिल्ड्रन, लेट्स गो टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज। हियर चिल्ड्रन, समटाइम्स वी रिप्लेस द नेम्स ऑफ द पीपल विद अनदर वर्ड इंस्टेड ऑफ रिपीटिंग द नेम्स। जब हम कभी सेंटेंसेस बोलते हैं तो एक नाम को रिपीट करने के बजाय हम उसके बदले में कोई और वर्ड यूज करते हैं। Instead of repeating the name, किसी के नाम की जगह पे हम दूसरा कोई वर्ड यूज करते हैं, वो कौन से वर्ड्स है, इट, आई, ही, शी, माई, यू, ठीक है। रिप्लेस द नेम्स इन दिस सेंटेंसेस यूजिंग अ वर्ड फ्रॉम द बॉक्स। सो ऑल दीज वर्ड्स आर गिवन इन दिस बॉक्स, यू हैव टू यूज इट एंड फिल अप द ब्लैंक्स। ओके, फर्स्ट वी विल रीड द सेंटेंस। मीना इज प्लेइंग विद द डॉल, दैट इज अ गर्ल। मीना इज प्लेइंग विद अ डॉल, मीना अपने एक डॉल के साथ खेल रही है। डैश इज अ गर्ल, शी इज अ गर्ल। मीना इज अ गर्ल के बदले हम लिखेंगे शी इज अ गर्ल, मीना के जगह पे हम लिखेंगे शी, एस एच ई शी, यू कैन फाइंड हियर शी। राम इज क्लाइंबिंग अ ट्री, डैश इज अ बॉय। राम इज क्लाइंबिंग अ ट्री, राम एक पेड़ पर चढ़ रहा है, वो एक बॉय है। तो राम इज अ बॉय, इंस्टेड ऑफ राइटिंग राम वी विल राइट हियर ही इज अ बॉय, ठीक है। तो राम के बदले में हमने यूज किया ही।
डू नॉट ईट दैट मैंगो, वो मैंगो मत खाना। डैश इज नॉट राइप, वो पका नहीं है, यानी कि मैंगो, उस मैंगो को मत खाना क्योंकि वो पका नहीं है। तो मैंगो इज नॉट राइप के बदले में हम क्या लिखेंगे, इट इज नॉट राइप, इट, आई टी इट। सो इंस्टेड ऑफ मैंगो, मैंगो के बदले में हमने यूज किया इट। ओके चिल्ड्रन, लेट्स सी द नेक्स्ट एक्सरसाइज। नाउ चिल्ड्रन, दिस इज अवर न्यू एक्सरसाइज, लेट्स राइट। यू हैव टू राइट समथिंग, व्हाट यू हैव टू राइट, सपोज यू गो टू स्टे विद योर ग्रैंड पेरेंट्स फॉर अ वीक। सपोज मान लीजिए आपको जाना है अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास कुछ दिनों के लिए, एक हफ्ते के लिए आप रहने के लिए उनके पास जाते हो। मेक अ लिस्ट ऑफ थिंग्स, एक लिस्ट बनाना है आपको, क्या का लिस्ट बनाना है, लिस्ट ऑफ थिंग्स दैट यू वुड लाइक टू टेक विथ यू, आप अपने साथ कौन कौन सी चीजें ले जाना चाहोगे, फॉर देम, उनके लिए, अपनी ग्रैंड पेरेंट्स के लिए आप कौन कौन सी चीजें ले जाना चाहोगे। यू हैव टू मेक अ लिस्ट फॉर दोस। डू नॉट फॉरगेट टू पुट ए एन और द बिफोर ईच थिंग, जो भी चीजों के नाम आप लिखेंगे, यू शुड नॉट फॉरगेट टू पुट ए एन और द बिफोर राइटिंग द नेम। ओके, उन चीजों के नाम जब भी आप लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे तो आपको ए एन या द लगाना है। तो आप कौन कौन सी चीजें अपनी ग्रैंड पेरेंट्स के लिए ले जाना चाहोगे, सपोज यू कैन टेक एन अम्ब्रेला, उनके लिए एक अम्ब्रेला ले जा सकते हो, है ना। सो यू विल राइट हियर एन अम्ब्रेला, ठीक है। और कोई भी एक गिफ्ट पैक करके सुंदर से एक गिफ्ट ले जा सकते हो, अ गिफ्ट। और क्या ले जा सकते हैं, अ स्वीट बॉक्स, एक मिठाई का डब्बा ले जा सकते हैं, अ स्वीट बॉक्स। और आप क्या ले जा सकते हो, द फ्रूट्स दे लाइक, उनको जो फल पसंद है वो आप लेकर जा सकते हैं, द फ्रूट्स दे लाइक। फ्रूट्स तो बहुत सारे होते हैं पर उनको जो फ्रूट पसंद है, सो वी हैव रिटन हियर द, यहाँ पे द फ्रूट्स, क्योंकि वो पर्टिकुलर फ्रूट्स जो उनको पसंद है, द फ्रूट्स दे लाइक, उनको जो पसंद है वो वाला फल हम लेकर जा सकते हैं। और अ साड़ी, अपनी नानी के लिए एक साड़ी ले जा सकते हैं, है ना। और अ ब्लैंकेट, एक ब्लैंकेट ले जा सकते हैं। और एन इमरजेंसी लाइट, एक इमरजेंसी लाइट आप ले जा सकते हैं। सपोज योर ग्रैंड पेरेंट्स आर लिविंग इन अ विलेज, कहीं गांव पर रहते हैं, तो वहां पर बिजली का प्रॉब्लम तो हो सकता है, तो आप उनके लिए एक इमरजेंसी लाइट ले जा सकते हैं। सो यू विल पुट एन बिफोर राइटिंग इमरजेंसी लाइट, एन इमरजेंसी लाइट। सो इसके अलावा आप अपने हिसाब से बच्चों लिख सकते हैं कि आपके ग्रैंड पेरेंट्स को क्या क्या जरूरत होगी, वो आपको पता है, दैट ऑल थिंग्स यू कैन राइट योर सेल्फ। ओके चिल्ड्रन, लेट्स गो टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज। हियर चिल्ड्रन, नाउ इट इज फन टाइम, व्हाट यू हैव टू डू, मेक अ थैंक यू कार्ड फॉर योर ग्रैंड पेरेंट्स। व्हेन यू विल बी रिटर्निंग फ्रॉम योर ग्रैंड पेरेंट्स हाउस, जब अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर से आप वापस आओगे, तो यू शुड मेक अ व्हाट, यू शुड मेक अ थैंक यू कार्ड फॉर देम, एंड उनको थैंक यू कार्ड देकर आप वापस आ सकते हैं। तो चलिए हम सब मिलकर थैंक यू कार्ड बनाते हैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स के लिए। सो व्हाट आर द थिंग्स यू नीड, यू नीड चार्ट पेपर ऑफ एनी कलर ऑफ 9 inches into 12 inches, स्केच पेन्स, स्टिकर्स, डिजाइन ब्लॉक्स एंड एनीथिंग यू लाइक, और आपको जो चाहिए
आप जो पसंद करते हो, जैसा चाहो आप एक ग्रीटिंग कार्ड बना सकते हैं। चलिए मैं आपको एक ग्रीटिंग कार्ड बनाकर दिखाती हूँ। Now make it this way. You have to make the card this way. Fold the paper into two. Okay? आपको पेपर को फोल्ड करना है। Draw or stick pictures on it. आप उसमें अपने कुछ ना कुछ आप अपने हिसाब से ड्राइंग बना सकते हो या कुछ स्टिकर्स चिपका सकते हो। Write a message inside. Begin with dear grandfather or grandmother. Let's make the card, children. तो चलिए बच्चों, हम अपने ग्रैंडमदर या ग्रैंडफादर के लिए एक थैंक यू कार्ड बनाते हैं। फॉर दिस यू नीड अ चार्ट पेपर ऑफ एनी कलर। कोई भी कलर का आप चार्ट पेपर ले सकते हैं। एंड यू शुड टेक, यू कैन टेक स्केच पेन्स, यू कैन टेक फेविकॉल अगर आपको कोई स्टिकर्स चिपकाने हैं या कुछ ड्राइंग करने हैं, कुछ मोती जैसे, यू कैन टेक लाइक दिस बीड्स, कुछ स्टिकर्स हैं इस तरह के, कुछ स्टिकर्स, ऑल दिस यू कैन पेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल चिल्ड्रन, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू टेक द चार्ट पेपर, उसको ऐसे फोल्ड करना है सबसे पहले, ठीक है। फोल्ड करने के बाद आप इसमें या तो कुछ स्टिक्स बना सकते हो या तो जिस विद दिस कलर रिबन यू कैन मेक ऐसे बॉर्डर्स बना सकते हो, है ना। उसके बाद यू कैन, या तो आप कुछ ड्राइंग अपने आप से, अच्छा ड्राइंग बनाते हो तो आप ड्राइंग बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे कुछ फ्लावर्स स्टिकर्स ऐसे लगा सकते हो विद द हेल्प ऑफ ग्लू और विद द हेल्प ऑफ फेविकॉल। ओके चिल्ड्रन, ऐसे आप देखिए, ऐसे आप बना सकते हैं, है ना। यहाँ पे आप कुछ ड्राइंग कर सकते हो, बॉर्डर बना सकते हो इस तरह के विद दिस। देखिए ऐसे आप फेविकॉल से इसको चिपका कर इस तरह का बना सकते हैं। एंड व्हाट यू हैव टू राइट, यू हैव टू राइट अ मैसेज। इसके अंदर में आपको एक मैसेज लिखना है फॉर योर ग्रैंड पेरेंट्स। सी, मैंने आपके लिए एक सुंदर सा कार्ड बनाया हुआ है आपके ग्रैंड पेरेंट्स के लिए। आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के लिए यहाँ पर इसके अंदर एक मैसेज लिख सकते हो, जैसे कि यू कैन टेक अ डार्क कलर स्केच पेन एंड यू कैन राइट लव यू ग्रैनी एंड ग्रैंडपा, लव यू ग्रैनी एंड ग्रैंडपा, ऐसे आप कुछ मैसेज लिख सकते हो। सी, देखिए बच्चों, इस तरह की आप कुछ कार्ड बनाकर अपने ग्रैंड पेरेंट्स को दे सकते हैं। एंड यू हैव टू राइट हियर थैंक यू, ऐसे आप लिख सकते हैं। ओके चिल्ड्रन, सो चिल्ड्रन, हैव यू एंजॉयड मेकिंग कार्ड। कार्ड बनाते वक्त आपको मजा आया ना। इस तरह के कार्ड्स आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को दे सकते हैं। इट विल ऑल्सो मेक दम हैप्पी, ये भी उनको बहुत ही खुशी देगा। सो वी विल डू द लास्ट एक्सरसाइज हियर, एक्टिविटी टाइम। चिल्ड्रन, यू हैव टू डू एन एक्टिविटी। दिस इज एन आउटलाइन ऑफ मीनाज ग्रैंडफादर। यू कैन सी अ ग्रैंडफादर, दिस इज मीनाज ग्रैंडफादर। एड इज हैट, हैट यानी उनको टोपी पहनाना है, टाई पहनाना है, मुस्टैच, ग्लासेस, स्टिक एक्सेट्रा। राइट ईच वर्ड इन द गिवन बॉक्स, कलर द पिक्चर एंड राइट हिज नेम। आपको उनके हैट बनाने हैं, मुस्टैच बनाने हैं, ग्लासेस बनाने हैं, स्टिक्स, ये सारे चीज उनके लिए आपको बनाना है और वो सारे नाम यू हैव टू राइट इन दिस बॉक्सेस। ओके, सो हाउ विल यू मेक, जैसे कि क्या बनाना है आपको, उनके ग्लासेस बनाने हैं, यहाँ पे उनको आपको उनको चश्मा पहनाना है, ऐसे उनके आप उनका चश्मा बना देंगे, ठीक है। उसके बाद मुस्टैच भी बनाना है, मूछें बनाना है, ठीक है, अपनी मूछ बना दी। अब क्या बनाना है, एक डंडा उनके हाथों में देना है, एक आपने एक डंडा दे दिया। अब क्या बनाना है, हैट, उनके सिर में आपको टोपी बनाने हैं,
हम एक कलरफुल टोपी बनाएंगे। ठीक है, ऐसे आप टोपी बना सकते हैं। इससे भी अच्छी तरह से आप शायद बना सकते हो बच्चों, आपकी ड्राइंग बहुत ही अच्छी होगी, मेरे से भी अच्छी। तो आप अच्छी तरह से एक कैप बनाइए और आप जो चाहे इस ग्रैंडफादर के लिए यहाँ पे पिक्चर में बना सकते हैं। एंड यू हैव टू राइट ऑल दिस नेम्स इन दिस बॉक्सेस, आपको लिखने हैं आपने क्या क्या बनाया है। आपने ग्लासेस बनाए हैं, मुस्टैच बनाए हैं, कैप और स्टिक। और आप क्या बना सकते हैं उनके लिए, उनके हाथों में एक अम्ब्रेला बना सकते हैं। तो यू कैन राइट ऑल दिस नेम्स हियर। ओके चिल्ड्रन, तो चिल्ड्रन आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड द लेसन एंड आई होप यू विल रिसाइट द पोएम अगेन एंड अगेन एंड वी विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।